दोस्तों, आज आपको ये कफ सिरप में देखा रहा हूँ जिसका कॉम्पोजिशन इस प्रकार टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसिन एंड मेंथोल सिरप लेके ये कफ सिरप बना है। मैन्युफैक्चर ली कफ BR, इसका ब्रांड नेम कफ सिरप लिखा हुआ देखो, ली कफ। इस कफ सिरप में आपको क्या काम है, ये 100 ml में एक बोतल में मिल जाता है, कई भी मेडिकल स्टोर में आपको मिलेगा। फिर एक बार देख लो, टर्बुटालिन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसिन एंड मेंथोल सिरप मिल के ये चारों कॉम्बिनेशन 1 2 3 4 कॉम्बिनेशन मिलके ये ली कफ व BR बना है। तो इसको देखो, ये चारों बीमारी को इसको आपको रिलीफ मिलेगा। जिसके यूज़ किया, इट इज़ यूज टू ट्रीटमेंट फॉर ड्राई कफ। इट थिन म्यूकस इन द नोज, विंड पाइप एंड लंग्स, मेकिंग इट easier to cough out. It also provides relief from runny nose, watery eyes and throat irritation. सो दोस्तों, मैं और एक बार आपको रिपीट करा देते हैं। इट इज़ यूज टू ट्रीटमेंट फॉर ड्राई कफ। इट थिन्स म्यूकस इन द नोज, विंड पाइप एंड लंग्स, मेकिंग इट easier to cough out. It also provides relief from runny nose, watery eyes and throat irritation. सो दोस्तों, ये देखो, आपको टैबलेट खाने का कोई ज़रूरत नहीं होगा। इसमें आपको आराम से रिलीफ मिलेगा। इसका लेने का सुबह, दोपहर, शाम ये 10 ml करके लेना है। 10 ml एक बार में 10 ml लेना है, दिन में 3 बार लेना है। तो आपको कफ और रानी नोस, वाटरी आइस, स्नीजिंग, कफ एंड कोल्ड सारे रिलीफ हो जाएगा। म्यूकस, ड्राई कफ, आजकल ड्राई कफ ज़्यादा हो रहा है। ड्राई कफ जो थिन म्यूकस जमा रहते हैं नोज़ का अंदर, थ्रोट का अंदर, गले का अंदर और लंग में रहते, ब्रोंकेल में रहते, वो आपको आराम से रिलैक्स करके आउट कर देगा। चलो दोस्तों, धन्यवाद। अब देर ना करके ये ली कफ BR आप बाज़ार से कोई भी मेडिकल शॉप से ये वीडियो देखा और ले लो, तो आपको कफ, ड्राई कफ रिलीव हो जाएगा, रानी नोस रिलीव हो जाएगा, वाटरी आइस माने आँख में पानी भर के आना, ये इसने खांसते खांसते म्यूकस निकल नहीं रहा है, ड्राई कफ हो रहा है, कफ निकल नहीं रहा है, कोई आराम नहीं मिल रहा है, गले में इरिटेशन, खांस, खुजली, गले में खुश काशी आ रहा है, वो आपको सारे रिलीफ मिलेगा इसी कफ सिरप से। धन्यवाद।